थैंक यू. Pakka local bar is the essence of Mumbai. What Mumbai cars be when you used to go pub hopping and restaurant to restaurant, whatever was missing is all comforted together and brought in one place. It might be the alcohol menu as well as the food menu. Where food is concerned, as Mumbai is a coastal city, we have created over here the whole western coast cuisine from Mumbai to Sri Lanka, the whole belt of the western coast, and it's the first variety to be served in this particular belt, which is the biggest, one of the biggest corporate hubs in Mumbai, Marol and Andheri. It's a basically a commercial hub. Most of the, like, you know, most of the international as well as Indian offices are here. Most of the national offices are here. So they have their head office over here, headquarters over here. And basically, like, you know, if you see, this is the biggest belt, which is the commercial belt of Mumbai. So we decided to start a restaurant over here. ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है, ये जो बॉलीवुड कैरेक्टर्स है जो मुंबई का फील और मुंबई का सीन लेके चल रहे हैं, ये वही कैरेक्टर्स है. और ये जो पिक्चर मुंबई के फीलिंग्स और एसेंस और मुंबई का जो भाईचारा है उसके ऊपर आधारित कैरेक्टर्स है, वही कैरेक्टर्स उसमें लिए गए हुए हैं और वही हम लोगों ने कैरिकेचर में उनके आर्टवर्क बनाए हुए यहाँ पे. अतिथि देवो भव, ये स्लोगन लेके हम चलते हैं और यही पूरा थीम है. यही मुंबई का जो फीलिंग है, जो मुंबईकर्स कंफर्ट देते हैं बाकी लोगों को, और जो मुंबई का जो एक ब्लड लाइन है, ये वही चीज़ हम लोग ने इस आउटलेट में आधार किया है पूरा. यहाँ पे बेसिकली वी हैव वैले पार्किंग, फ्री वैले पार्किंग, वी हैव फ्री वाईफाई, देन वी हैव लाइक यू नो ऑल अदर फैसिलिटीज व्हिच नॉर्मली इज अवेलेबल इन अ नॉर्मल पब with a very minimum costing. Like, you know, most of the wines also we are serving on MRP. The food is also we are planning to, we have the very nominal rates for the food also. So the idea is to create something to give it to Mumbai, basically ek local feeling ki haan main apne Bombay mein baith ke apna jo hai local taste jo enjoy kar raha hu. That is the whole idea. जी हाँ, ये सारी वैरायटी यहाँ पे मिलेगी. और मेन हम लोग ने जो जोर दिया है वो कि कोई भी चीज़ आपके पॉकेट को, आपके पर्स को पिंच ना करें. और जो रेट्स और जो फैसिलिटीज़ रखे हैं हुए और जो फूड कंपैरिजन है उसके साथ में, वही भी उसी तरह का है. अभी हम लोग गोवन पोर्चुगीज़ फूड के बारे में बात करें तो गोवन पोर्चुगीज़ फूड सर्व करने के लिए मुंबई में बहुत कम जगह पे है, और वही गोवन पोर्चुगीज़ फूड हमारे यहाँ है, प्लस और सारा कोस्टल फूड जैसे श्रीलंकन फूड जो सिर्फ कुछ फाइव स्टार्स में मिलता है, जो आम आदमी को कभी टेस्ट करने को नहीं मिलता, ये श्रीलंकन फूड यहाँ पे टेस्ट करने को मिलेगा उनको. वो एक डिफरेंस है. शेफ इज बेसिकली इंटरनेशनल शेफ, यू नो, ही हैज क्रिएटेड हिज ओन डिशेज. देयर आर अराउंड 13 to 14 सिग्नेचर डिशेज व्हिच ही हैज क्रिएटेड, which is actually, like, you know, earlier as he was working, he has worked in five star hotels and all, so he's created his own dishes, so which is going to be served over here, and all those dishes will be signature dishes. They will be not available anywhere in Mumbai, but only at Pakka Pakka local Mumbai. Thank you. Amchi Mumbai, Chakas Mumbai, that's what I want to say. The same, I think, what they have to come over here to enjoy the localness, local feel. They have to, they're still doing pub culture, they're still coming for the pub, but still, like, you know, they are in the Mumbai itself. So basically that is what the essence of the place. Thank you.
बहुत बहुत इंटरेस्टिंग नाम है क्योंकि आप जब भी लाउंज सोचते हैं तो आप सोचते हैं बहुत बहुत सोफिस्टिकेटेड होगा या यू नो वेरी इंग्लिश वे भी होगा, बट पक्का लोकल इज़ लाइक जैसे ही मैंने एंटर किया इट्स वेरी इंटरेस्टिंग. उसके नाम से ही ऐसा लग रहा था कि कुछ ट्विस्ट है, सो दिस ट्विस्ट इज़ रियली वंडरफुल. और इससे बेटर और क्या होगा, मुंबई में है, एकदम मुंबईया तरीके से है, सो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग एंड आई थिंक वी ऑल गोइंग टू एंजॉय हियर. बिल्कुल, आई वुड लाइक टू कंग्रेचुलेट मुकेश जी बिकॉज एक बहुत ही अच्छा आइडिया है उनका, क्योंकि बहुत कम ऐसी जगह होती है जहाँ पे आपको यू नो एकदम लोकल टाइप फील आती है और आप यू नो बहुत बिजी रहते हैं लाइफ में, कुछ ना कुछ करते रहते हैं. एक लोकल जगह हर एक इंसान को चाहिए होती है, जैसे टपरी होती है चाय की या कुछ होती है, वो फील जो लोकल वाला होता है इट्स हियर एंड आई थिंक यू ऑल गोइंग टू एंजॉय इट. थैंक यू. बाहर में जाना नहीं, एक्चुअली ये रेस्टोरेंट भी है, सो आई थिंक यहाँ पे बहुत यमी फूड है बिकॉज प्रशांत इज़ द शेफ़ हियर एंड आई एम फूडी. जबकि मुझे अपने खाना बहुत कंट्रोल करना पड़ता है, बट जब ऐसी जगह आते हैं जहाँ पे लोकल लिखा होता है और आपको आपकी एक्सपेक्टेशन ये होती है कि आपको बहुत सारा लोकल कुछ खाने के लिए मिलेगा, सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू इट एंड येस आई होप यू ऑल एन्जॉय इट. लोकल बार नाम एकदम टिपिकल देसी है, कैसा फील हो रहा है यहाँ पे? बहुत अच्छा लग रहा है, द एम्बियंस इज़ वेरी गुड, द म्यूजिक इज़ गुड एंड आई थिंक इट विल पुल गुड क्राउड एंड कंग्रेचुलेशंस टू द ओनर्स एंड प्रशांत फॉर दिस एंड या आई एम एंजॉइंग हियर. कितना पसंद करते हैं पार्टीज में जाना और यहाँ का माहौल आपको कैसा लग रहा है? क्योंकि मुंबई में देखा जाए तो बहुत सारे लाउंजेस हैं, यहाँ का कॉन्सेप्ट पे लगे बहुत काफ़ी बॉलीवुड टच किया गया, क्या कहना चाहिए? पार्टीज़ जाना सभी को अच्छा लगता है, इवन आई एंजॉय गोइंग टू द पार्टीज. व्हाट आई लाइक अबाउट द प्लेस इज आई थिंक इट्स अ प्लेस समवेयर इन बिटवीन. इट विल सूट द पॉकेट ऑफ द कस्टमर्स ऑल्सो, प्लस इट विल ऑल्सो प्रोवाइड देम विद एन एम्बियंस विच इज़ यू नो समटाइम्स इट इज़ नॉट अफोर्डेबल बाई एवरी वन, सो आई थिंक इट्स गोइंग टू कीप द बैलेंस इन बिटवीन समवेयर. पक्का अच्छा खाना मिलने वाला है एंड हमारी सबकी ज़रूरत अच्छे खाने की है, जिसकी तलाश स्पेशली आर्टिस्टों को रहती है. वो यहाँ से लेके US तक पहुँच जाते कि यार खाना कहाँ अच्छा मिलता है, तो मुझे US तक नहीं जाना पड़ेगा, वीज़ा की लाइन में नहीं लगना पड़ेगा. इन्होंने बॉम्बे में इतना अच्छा काम कर दिया कि आई वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट देम एंड विश देम ऑल द बेस्ट और अच्छा खाना खाएंगे मज़े से. मैम क्या कहना चाहेंगे, एकदम टिपिकल देसी यहाँ का एनवायरनमेंट? बिल्कुल, बहुत एक्साइटेड हूँ. आई एम सो ग्लैड दैट आई एम हियर एंड आई विश देम ऑल द बेस्ट, कॉन्ग्रेचुलेशंस एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू टुडेज मील. थैंक यू.
मतलब क्यों नहीं आएंगे, मतलब ये तो गूगल बताए या ना बताए हम जरूर पहुंच जाएंगे. एब्सोल्युटली. सर क्या कहना चाहेंगे पक्का लोकल बार, क्योंकि मुंबई में बहुत सारे लॉन्च हो चुके हैं, तो क्यों पब्लिक आपके इस लॉन्च पे आना चाहिए? पक्का लोकल बार यानी ये सब मुंबई मुंबई के लिए, जो मुंबई की जो पब्लिक है, मुंबई की जो पब्लिक है उन्हीं के लिए है. यहाँ का जो फूड है वो एक USP है. अगर आप यहाँ पे फूड के लिए आते हैं तो आपको पता चलेगा कि कितना टेस्टी फूड है. और इसका नाम एकदम देसी अंदाज में रखा गया है, तो इसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट रहा? देसी अंदाज में इसके लिए रखा गया है कि हम जानते हैं लोगों का, लोगों की फीलिंग्स, और यही एक रीज़न है कि हमने नाम ऐसा रखा है. सर बॉलीवुड का काफ़ी यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है, बहुत सारे स्टिकर्स लगाए गए हैं, तो उसके मुंबई के ब्लड में बॉलीवुड घूमता है. मतलब आप किसी भी बंदे को पूछे मुंबई में कौन से भी एक सेक्शन में हो, वो बिना बॉलीवुड डायरेक्टर के डे टू डे डायलॉग्स के डे टू डे लाइफ में चलता नहीं है. और पक्का ये जो वर्ड है, हम यार दोस्त रहेंगे तो पक्का आएंगे, पक्का पक्का ये जो हैमरिंग होता है, पक्का, तो ये पक्का यानी पक्की यारी, पक्की यार, पक्की दोस्ती कह सकते हैं. तो उस पक्की मुंबई के प्रॉमिस पे हम लोग ने ये पक्का लोकल बार खोला है. थैंक यू. वेल, बॉम्बे एक ऐसा शहर है जो कि एक ही चीज़ के लिए सबसे ज़्यादा मशहूर है, जो कि है फिल्म इंडस्ट्री, बॉलीवुड के लिए. और बॉलीवुड टोटली देसी होता है. 90% ऑफ बॉलीवुड बिल्कुल अपनी ज़मीन मिट्टी से जुड़ा हुआ है, देसी है. और बॉम्बे जैसे देसी जहाँ पे बॉलीवुड है और देसी बार ना हो तो ये तो बहुत ही अजूबा है. तो ये जो बार जहाँ पे खुला है इट्स एक्चुअली फिट फॉर बॉम्बे, और बॉम्बे के लिए बहुत ज़रूरी थी, बहुत देर से ज़रूरत थी. सो दैट्स वाई वी आर वेरी हैप्पी दैट दिस प्लेस इज़ हियर, यहाँ पे खुली है. आप कैसा फील कर रहे हैं यहाँ पे, मज़ा आ रहा है पार्टी? अच्छा लग रहा है. पार्टीज मुझे हमेशा अच्छी लगती है, और जब देसी पार्टी हो और देसी म्यूजिक उसके बाद जब बजेगा इट विल बी इवन मोर फन, और मज़ा आएगा. थैंक यू. थैंक यू वेरी मच. सर क्या कहना चाहेंगे पक्का लोकल बार में, पक्का आप आ ही गए, मतलब कितना कैसे आपको खींच के लिए आया है यहाँ? सबसे पहले तो पक्का लोकल बार द नेम इटसेल्फ इज वेरी कैची, एंड द बेस्ट पार्ट इज शेफ प्रशांत हिमसेल्फ विद द काइंड ऑफ ए क्लेम ही हैज, आई एम श्योर इट्स गोना बी अ रॉकिंग प्लेस. मुकेश एनीवे यू नो विद हिज वास्ट एक्सपीरियंस इन हॉस्पिटैलिटी keeps dabbling with very interesting ventures. I remember I was here the same place as last time. There was this place called Blue Pot, if you remember. That was an equally incredible venture. Both of them coming together, I'm sure, is going to be a deadly combination. So looking forward. देखा जा रहा है कि मतलब इसका नाम देसी उस पे रखा गया है और Bollywood touch भी है, तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? कितने लोगों को अपनी तरफ खींच पाएंगे? हमारे देश में तो आई मीन आर कंट्री इज़ अ कंट्री ऑफ द मासेस, इट्स नॉट अ कंट्री ऑफ द क्लासेस. सो ये तो देश की मिट्टी को छूने वाली बात हुई.
सो जिसके नाम ने ही देश की मिट्टी को छू लिया वहाँ पे, तो आई एम श्योर इट्स गोना बी यू नो ग्रेट एक्सपीरियंस. एंड अबव ऑल इंडियन क्यूजीन एनी वे इज़ द मोस्ट पॉपुलर क्यूजीन इन द वर्ल्ड. सो आई हैवन सीन द प्लेस एज येट, बट शेफ प्रशांत यू नो विद हिम ऑन द बोर्ड आई डोंट थिंक देयर इज एनीथिंग मच टू से बियॉन्ड वॉट वी कैन एक्सपेक्ट. आई एम श्योर इट्स गोना बी अ फिनोमिनल एक्सपीरियंस. थैंक यू सर. क्या कहना चाहेंगे मुकेश गुप्ता जी के इस अंदाज में पक्का लोकल बार नाम? एक ही बात कह सकता हूँ क्योंकि आई बीन टू सो मैनी लॉन्चेज, सो मैनी न्यू लॉन्चेज दो प्लेसेज. मुझे एम्बियंस बहुत अच्छी लग रही है, इट्स लुकिंग साउंडिंग नाइस, द प्लेस इज गुड. और जो प्रशांत, हमारे प्रशांत ने शेफ प्रशांत के बारे में बोला वो ऑलमोस्ट वही है और सब लोगों ने वही बोलना है, एक अच्छा प्लेस है. होप दिस प्लेस विल वर्क 100% गुड. यहाँ पे कुछ देसी तड़का नाम से पता चल रहा है, प्लस बॉलीवुड का भी टच दिया गया, क्या कहना चाहेंगे? बॉलीवुड ऑलवेज रॉक्स और हम तो यही कह सकते हैं कि ऐसे प्लेसेस इंडिया में खुलें, बॉलीवुड रॉक करे. एक ही बात कह सकते हैं कि बॉलीवुड हमेशा रॉक करता है और करता रहेगा. थैंक यू सो मच. Myself Suman, and I'm really enjoying the ambience and all of this place. It's quite warm, and the best thing about it is it's a lounge cum restaurant, and I like the way the on the stairs it's written, it's giving a Bollywood touch and all. And I've not yet tried the food here, but I'll definitely look forward to try. And it's like a combination of the whole Mumbai ambience and everything. So it's lounge, and I think I'm liking the music. So let's see. I hope to come again and have fun. All right. Thank you. Well, the thing is, I've just come in and I really like the name. ऐसा लगता है पक्का मुझे यहाँ पर पक्का के दारू पीना पड़ेगा. So I'm just gonna walk inside right now because मैं अभी enter किया हूँ. But looks very interesting. The नाम भी बहुत interesting है. तो अभी अंदर जाके मैं फिर आके बताता हूँ आपको कैसा. पक्का बताऊँगा. Thank you. देखिए कुछ भी अलग होता है तो इट्स रियली नाइस.
and I'm sure people who enjoy their drinks, वो कहते हैं ना कुछ देसी पन तो हमेशा रहेगा तो they will really like it, but so something different. Drinks तो वही होती हैं, ambience कुछ नया हो तो I'm assuming कि पीने वालों को ज़्यादा मज़ा आएगा. यहाँ पे Bollywood का भी काफ़ी टच दिया गया, अगर आप देखेंगे तो परेश रावल से हेरा फेरी से लेकर हर एक मूवी को डिस्क्राइब किया गया है, तो इसके बारे में आप आई थिंक ये ओवरड्यू था. बॉलीवुड को क्रेडिट मिलना चाहिए क्योंकि आप किसी भी लाउंज में भी चले जाइए, सो कॉल्ड आप अपने इंटरनेशनल भी अगर लाउंजेस में चले जाएँ, जब तक बॉलीवुड नहीं बचता तो वो धमाल फ्लोर पर नहीं होता. तो आई थिंक यहाँ ये क्रेडिट बॉलीवुड को दे रहे हैं, मतलब जब लोग वाकई नाचने लगते हैं तो वो क्रेडिट ये दे रहे हैं, तो आई थिंक दैट्स अ वंडरफुल आइडिया. और फिर देसी बात है तो देसी म्यूजिक ऊपर होना चाहिए, आई एम अज्यूमिंग दे हैव गॉन विद द थीम. आई थिंक नाम में ही वो बात है कि आपका मन करता है कि मैं जाके देखूं कि क्या है, यू नो व्हाट दे हैव मेड. सो आई थिंक दिस इज़ द परफेक्ट नेम, पक्का लोकल. बहुत ही एक्साइटिंग नाम है एंड द प्लेस इज़ सो ब्यूटिफुली डन एंड आई एम वेरी एक्साइटेड टू बी इन नाउ. बहुत मज़ा आ रहा है एंड आई थिंक द प्लेस इज़ गॉट द परफेक्ट वाइब एंड द राइट लोकेशन एंड द परफेक्ट मेन्यू एंड आई एम गोना हैव अ पार्टी आर्ट टुनाइट.